प्रेगनेंसी में कफ होना बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। अगर आपकी प्रेगनेंसी ऐसे समय पे चल रही है जब वेदर में चेंजेस हो रहे हैं या फिर इन्फेक्शन है या फिर हार्मोनल चेंजेस की वजह से भी कफ हो जाता है और खांसते टाइम अबॉर्शन का एक डर बना रहता है। अगर आपको भी खांसी करते करते यानी कफ के टाइम आपको यूरिन पास आउट हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में ये होम्योपैथिक मेडिसिन आप लेंगी तो आपका कफ बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा। बहुत ही अच्छा क्विक आराम करती है। कॉस्टिकम 30 आपको लेना है, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन से लें, डॉक्टर की सलाह से लें। और अगर आपका कफ 1 हफ्ते से ज़्यादा है, साथ में आपको फीवर आ रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव कफ है, तो आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। इस चीज़ में बिल्कुल भी लापरवाही ना करें, क्योंकि इन्फेक्शन जो है बढ़ सकता है और बच्चों को भी हो सकता है।